कॉमन कोल्ड क्या है? कॉमन कोल्ड को आम जुबान में नज़ला, जुकाम और खांसी जैसी अलामात से पहचाना जाता है। बच्चों में हर साल तकरीबन 6 से 8 बार कॉमन कोल्ड होता है। कॉमन कोल्ड का सबब वायरसेस होते हैं जो ठंडे मौसम में ज्यादा आसानी से फैलते हैं। इस बीमारी का कोई क्विक फिक्स नहीं है। 7 ऐसी होम रेमेडीज जो कॉमन कोल्ड की अलामात में बेहतरी लाने में मदद करती हैं। गार्लिक में एंटीवायरल और इम्यून बूस्टिंग प्रॉपर्टीज होती हैं। जो कॉमन कोल्ड एक वायरल इन्फेक्शन है जो 7 से 10 दिन में खुद ही ठीक हो जाता है। अगर आपको कुछ सीरियस सिम्टम्स महसूस हो तो घरेलू इलाज के बजाय डॉक्टर के पास जाना जरूरी होता है ताकि बाकी सबको भी मदद मिल सके। और अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर उमर और आज हम बात करने जा रहे हैं कॉमन कोल्ड के घरेलू इलाज के बारे में। कॉमन कोल्ड को आम जुबान में नज़ला, जुकाम और खांसी जैसी अलामात से पहचाना जाता है। क्या आप जानते हैं कि बच्चों में हर साल तकरीबन 6 से 8 बार कॉमन कोल्ड होता है, जबकि एडल्ट्स हर साल 4 से 6 बार इस बीमारी का शिकार होते हैं। वैसे तो ये एक मामूली और वक्ती बीमारी समझी जाती है, लेकिन इसकी अलामात हमें अपनी रोजमर्रा की रूटीन से बिल्कुल आउट कर देती हैं। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कुछ साइंटिफिकली प्रूवन रेमेडीज जो आपको कॉमन कोल्ड यानी कि नज़ला, जुकाम या खांसी जैसी अलामात को जल्दी ठीक करने में मदद करेंगी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो कॉमन कोल्ड क्या है? कॉमन कोल्ड एक आम बीमारी है जो अक्सर सर्दी के मौसम में बढ़ जाती है। कॉमन कोल्ड का सबब वायरसेस होते हैं जो ठंडे मौसम में ज्यादा आसानी से फैलते हैं। कॉमन कोल्ड की अलामात में शामिल हैं नाक बंद होना या नाक बहना, छींके आना, गला खराब होना, खांसी होना, आवाज का भारी हो जाना और थकावट या बेचैनी होना। कुछ केसेस में बुखार भी होता है। इस बीमारी का कोई क्विक फिक्स नहीं है, लेकिन कुछ घरेलू टोटके ऐसे हैं जो आपको सिम्टम्स को हैंडल करने में मदद करते हैं ताकि आप जल्दी वापस अपनी नॉर्मल जिंदगी में आ सकें। तो चलिए अब हम डिस्कस करते हैं 7 ऐसी होम रेमेडीज जो कॉमन कोल्ड की अलामात में बेहतरी लाने में मदद करती हैं। सबसे पहले और सबसे इम्पोर्टेंट रेमेडी है पानी का ज्यादा इस्तेमाल। ज्यादा पानी पीने से आप हाइड्रेटेड रहते हैं और आपकी नाक और गले की ड्राइनेस दूर होती है। हाइड्रेशन का एक और फायदा यह है कि आपका इम्यून सिस्टम वायरसेस से बेहतर तरीके से लड़ सकता है। हॉट ड्रिंक्स और सूप पीने से आपकी नाक की कंजेशन और गले का दर्द कम हो सकता है। दूसरी अहम रेमेडी है शहद का इस्तेमाल। शहद एक पुरानी और टेस्टेड रेमेडी है जो खास तौर पर खांसी के लिए बहुत इफेक्टिव है। 1 टेबलस्पून शहद को गर्म पानी या चाय में मिलाकर पीने से गले का दर्द कम होता है और खांसी में आराम मिलता है। तीसरी अहम रेमेडी है प्रॉपर रेस्ट लेना। जब आपको कॉमन कोल्ड हो तो अपने जिस्म को आराम देना बहुत फायदेमंद होता है। स्टडीज ये दिखाती हैं कि अगर आप अच्छी नींद लें तो कॉमन कोल्ड से रिकवरी का वक्त कम हो जाता है। चौथी रेमेडी है सॉल्ट वाटर गार्गल। अगर आपका गला खराब है तो नमक के पानी से गरारे करना एक इफेक्टिव रेमेडी है। 1 गिलास गर्म पानी में 1 चम्मच नमक मिलाकर गरारे करने से गले की सूजन कम होती है और गले की तकलीफ से रिलीफ मिलता है। पांचवी रेमेडी है स्टीम इनहेलेशन। स्टीम इनहेलेशन यानी कि भाप लेना एक बहुत पुरानी और इफेक्टिव रेमेडी है नाक की ब्लॉकेज खोलने के लिए। भाप लेने से हमारे नेजल पैसेजेस क्लियर होते हैं और नाक से सांस लेने में आसानी होती है। 1 बाउल गर्म पानी का लें, अपने सर को टॉवल से कवर करें और स्टीम इनहेल करें, लेकिन ध्यान रखें कि पानी बहुत ज्यादा गर्म ना हो। छठी रेमेडी है हर्बल टीज का इस्तेमाल। हर्बल टीज जैसे कि जिंजर टी या पेपरमिंट टी नाक की ब्लॉकेज को खोलने में और गले का दर्द कम करने में बहुत मददगार होती हैं। जोशांदा भी एक किस्म की हर्बल टी है जो बहुत से लोगों के मुताबिक नज़ला, जुकाम और खांसी में फायदेमंद होता है। सातवीं रेमेडी जो अक्सर लोग ओवरलुक करते हैं वो है गार्लिक का इस्तेमाल। गार्लिक में एंटीवायरल और इम्यून बूस्टिंग प्रॉपर्टीज होती हैं जो कॉमन कोल्ड के सिम्टम्स को कम करने में मदद कर सकती हैं। कुछ रिसर्च स्टडीज के मुताबिक गार्लिक का रेगुलर इस्तेमाल आपको कॉमन कोल्ड के वायरसेस से बचा सकता है। अगर आपको गार्लिक का टेस्ट पसंद नहीं तो आप गार्लिक सप्लीमेंट्स भी ले सकते हैं। तो ये थी कॉमन कोल्ड की 7 अहम होम रेमेडीज। कॉमन कोल्ड एक वायरल इन्फेक्शन है जो 7 से 10 दिन में खुद ही ठीक हो जाता है।
पहले 3 दिन तक सिम्टम्स काफी इंटेंस होते हैं, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता ये कम होने लगते हैं। होम रेमेडीज का फायदा ये है कि इनसे अलामात में कमी आती है और रिकवरी जल्दी हो सकती है। लेकिन याद रखें कि ये रेमेडीज इन्फेक्शन को क्योर नहीं करती, बस आपको रिलीफ देने में मदद करती हैं। अगर आपको कुछ सीरियस सिम्टम्स महसूस हो तो घरेलू इलाज के बजाय डॉक्टर के पास जाना जरूरी होता है। इन सीरियस सिम्टम्स में शामिल हैं ऐसा बुखार जो 3 दिन से ज्यादा रहे, ठंड लगना या कपकपी चढ़ना, सांस लेने में दुश्वारी, सीने में दर्द या टाइटनेस होना, शदीद जिस्मानी कमजोरी और थकावट, और अगर कॉमन कोल्ड की अलामात 10 दिन के बाद भी ठीक ना हो रही हो। अगर आपको इनमें से कोई भी सिम्टम हो तो प्लीज डॉक्टर से मशवरा जरूर करें। इसके अलावा अगर आपका इम्यून सिस्टम किसी वजह से कमजोर है या आपको कोई और दायमी बीमारी है, जैसे कि डायबिटीज, किडनी डिजीज, लंग डिजीज या हार्ट डिजीज, तो ऐसी सिचुएशंस में भी कॉमन कोल्ड की अलामात होने पे डॉक्टर से कंसल्ट करना जरूरी होता है। आज हमने कुछ होम रेमेडीज डिस्कस की हैं जो कॉमन कोल्ड के सिम्टम से रिलीफ देने में मदद करती हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक करना ना भूलिएगा और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें, और कमेंट सेक्शन में अपने फेवरेट घरेलू टोटके जरूर शेयर करें ताकि बाकी सबको भी मदद मिल सके। और मजीद हेल्थ टिप्स के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया और अल्लाह हाफिज।